औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है खांसी, इसकी इक़साम, इसकी अलामात और असूल इलाज के साथ साथ मैं आपको चंद बेहतरीन होम रेमेडीज़, इनके बनाने का तरीका और तरीका इस्तेमाल भी सिखाऊंगा ताकि अतिबा इकराम के साथ साथ आम लोग भी घर में जब खांसी शिद्दत इख्तियार कर लेती है और किसी भी दवा से ठीक नहीं होती तो वो भी इन होम रेमेडीज़ को इस्तेमाल करके ख़ुद को और अपने प्यारों को खांसी जैसी अलामत से बचा सकें। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफ़ाइड तबीब हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब व सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं बिना किसी देर के और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। तो मुअज़्ज़िज़ अतिबा कराम, सबसे पहले ये समझ लें कि खांसी कोई मर्ज़ नहीं है बल्कि फेफड़ों की हवाई नालियों में पैदा होने वाली खराशदार मादे को दूर करने की एक अलामत का नाम है, जो फेफड़े तब पैदा करते हैं जब उनकी हवाई नालियों में कोई खराशदार मादा, बलगमी मादा, सौदावी मादा या सफ़रावी मादा रुक जाता है। तो इस या इन मादों को खारिज करने के लिए पैदा होने वाली अलामत का नाम खांसी है। ठीक है, तो खांसी 3 किस्म की है क्योंकि हमारे खून में 3 किस्म के ही मादे पाए जाते हैं और हमारे जो फेफड़े हैं ये भी मुरक्कब उज़्व हैं और इसमें 3 अहम निज़ाम काम करते हैं। नर्वस सिस्टम जिसकी ग़िज़ा खिलते बलगम है, मस्कुलर सिस्टम जिसकी ग़िज़ा खिलते सौदा है और एपिथेलियल सिस्टम जिसकी ग़िज़ा खिलते सफ़रा है। तो इस तरह खांसी की 3 इक़साम हो गई। कौन कौन सी? बलगमी खांसी, खुश्क खांसी और सफ़रावी खांसी या गर्म खांसी। ठीक है, तो हम इसकी इब्तदा जो है वो बलगमी खांसी से शुरू करेंगे। जब कोई शख्स बलगमी अग़ज़िया, अदविया या माहौल, मिसाल के तौर पर चावल हो गए, दूध हो गया, चाय हो गई, मक्खन हो गया, जूसेस हो गए, सब्ज़ियां हो गई या सर्द माहौल में वो शख्स रहता है तो उसके जिस्म और खून में खिलते बलगम बढ़ जाती है और जब खिलते बलगम बढ़ जाती है तो ये बलगम फेफड़ों की हवाई नालियों में रुकने लगती है, जिसकी वजह से फेफड़े इस बलगम को खारिज करने के लिए खांसी जैसी अलामत को पैदा करते हैं, जिसको बलगमी खांसी कहा जाता है। अब हम इसकी अलामात देख लेते हैं कि इसमें बलगमी खांसी आती है, यानी खांसी के साथ बलगम का अखराज होता है, सांस की तंगी होती है, चक्कर आते हैं, ब्लड प्रेशर लो होता है और ऐसे मरीज़ों को पेशाब भी ज़्यादा आता है। ये हो गई ऐसे मर्ज़ की अलामात। अब अतिबा कराम नोट कर लें कि आपने इसका इलाज कैसे करना है। अगर आसाबी गुदी तहरीक है और बलगम जिस्म में रुकी हुई है तो आपने बलगम का मुसहल दे देना है, यानी काला दाना और हलीला स्याबरियाँ 2-3 दिन आप बलगम का मुसहल दें। जब बलगम खारिज हो जाए तो उसके बाद आप उज़लाती असाबी में से कोई दवा दे सकते हैं। उज़लाती असाबी मुहर्रिक शदीद, मुलय्यन, मुसल, अक्सीर, त्रियाक में से कोई भी चीज़ दे सकते हैं। अच्छा, इस मर्ज़ का गलत इलाज कैसे होगा कि अगर आपने आसाबी गुदी तहरीक में जब बलगम जिसमें रुकी हुई है डायरेक्टली यानी मुताफ़न बलगम को खारिज किए बग़ैर उज़लाती असाबी दवा दे दी तो मरीज़ को दमा हो जाएगा, उसके जिस्म में किसी भी मकाम पर जो है बलगमी रसोली बन जाएगी। तो इस बात का आपने ख़्याल रखना है कि आसाबी गुद्दी तहरीक में जब बलगम जिसमें रुकी हुई है आपने उज़लाती असाबी दवा नहीं देनी जब तक बलगम को खारिज ना कर लें। और अगर आसाबी उज़लाती तहरीक है तो इसमें चूँकि बलगम ऑलरेडी पहले ही खारिज हो रहा होता है तो डायरेक्टली आपने उज़लाती असाबी से उज़लाती गुद्दी तहरीक में इलाज करना है। ठीक है,
उजलाती, असाबी, मुहर्रिक, मुहर्रिक शदीद, मुलय्यन, मुसिल, अक्सीर, त्रियाक हो गया। और उजलाती गुदी में हब साबिर, मुकवी ख़ास, ठीक है, 3 नंबर मुहर्रिक, मुहर्रिक शदीद, ये बेहतरीन अद्वियात हैं, इस्तेमाल करवाएं और दुआओं में याद रखें। अच्छा, आम लोग अगर उनमें ये अलामात हों जो कि ऊपर बयान की गई हैं तो उन्होंने क्या इलाज करना है? आपने 2 चीज़ें ले लेनी हैं, पंसारी से मिल जाएंगी। पहली चीज़ है काकड़ा सिंगी, ठीक है, और दूसरी चीज़ है दारचीनी। दोनों को बराबर वज़न लेकर इंतहाई बारीक पाउडर कर लीजिए, ठीक है, और 1 चम्मच शहद के साथ या पानी के साथ सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। तो जो बलगमी खांसी होगी उसके लिए ये बेअंतहा मुफीद होम रेमेडी है। दूसरी होम रेमेडी भी आप नोट कर लें कि अगर बलगमी खांसी है तो आपने भुने चने 10 अदद लेने हैं, किशमिश 5 अदद लेनी है और इंजीर 5 अदद लेनी है और इसको सुबह शाम इस्तेमाल करना है। ये जो नुस्खा है ये उज़लात को तेज़ करेगा। जब उज़लात तेज़ होंगे तो फेफड़ों में रुकी हुई बलगम जो है वो खारिज हो जाएगी और खांसी इंशाल्लाह रुक जाएगी। अब दूसरे नंबर पर जो खांसी होती है उसको खुश्क खांसी कहते हैं और ये खुश्क खांसी फेफड़ों के उज़लाती पर्दों में खिलते सौदा के इज्तिमा से होती है, ठीक है। और इसमें जो अलामात सामने आती हैं उनमें खुश्क खांसी बार बार होती है, बलगम बड़ी मुश्किल से खारिज होती है, बंद नज़ला होता है, शदीद कब्ज़ होती है, गैस होती है, पेशाब मिकदार में कम और सुर्खी माइल आया करता है और ऐसे मरीज़ों की जो नब्ज़ होती है वो 3 से 4 उंगलियों पर और हरकत में तेज़ मिलती है। इस यानी खुश्क खांसी के जो असबाब होते हैं उनमें तेज़ाबियत की ज़्यादती, खुश्क ग़िज़ाओं का बकसरत इस्तेमाल, फ़ास्ट फूड, गोश्त, कोला मशरूबात वगैरह शामिल हैं। अगर बच्चों को खुश्क खांसी होती है और वो वालदा का दूध पीते हैं तो ये खांसी वालदा की वजह से बच्चों को होती है, तो बच्चे के इलाज के साथ साथ वालदा का इलाज भी करना चाहिए, ठीक है। अच्छा, असूल इलाज जो है वो नोट कर लें कि अगर इसमें उज़लाती असाबी होगा, उज़लाती असाबी, तो ऐसी सूरत में हम उज़लाती गुदी दवा देंगे, ठीक है। और अगर उज़लाती गुदी सोजिश है, उज़लाती गुदी तहरीक है, तो फिर हम गुदी उज़लाती दवा देंगे, ठीक है। और कानून मुफरद अज़ा के मुआलजीन जो हैं वो इनको अच्छी तरह समझते हैं, जानते हैं, ठीक है। अच्छा, आम लोग कौन सी होम रेमेडी इस्तेमाल करेंगे इस मकसद के लिए, वो नोट कर लें कि सुंड यानी खुश्क अदरक आपने लेनी है 50 ग्राम, सफ़ेद नमक खाने वाला 20 ग्राम और इसमें आपने काली मिर्च लेनी है 10 ग्राम। तीनों को पाउडर बना लें और 1 ग्राम सुबह दोपहर शाम शहद मिले पानी के साथ इस्तेमाल करें। दूसरी बेहतरीन होम रेमेडी कहवा है कि आपने अजवैन देसी आधा ग्राम लेना है, पुदीना 2 ग्राम लेना है और अदरक आधा ग्राम लेनी है। 1 कप पानी में कहवा बनाएं, गुड़ से मीठा करें, सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। तो ये हो गया जो खुश्क खांसी होती है उसके लिए इलाज। अब खांसी की जो तीसरी किस्म है वो है जिगर व गुदद की वरम और सोजिश की वजह से पैदा होने वाली खांसी, जिसको सोजिशी खांसी भी कहा जाता है, सफरावी खांसी भी कहा जाता है, कब्दी खांसी भी कहा जाता है, जो कि जिगर व गुदद और गुर्दों की वरम और सोजिश की वजह से होती है। और इसके असबाब में शामिल है गर्म ग़िज़ाओं, मुरगन ग़िज़ाओं, खुश्क मेवाजात, ब्रायलर मुर्गी, अंडा, मेथी, पालक और साग और गर्म खुश्क से गर्म तर माहौल में रहना इसके अहम असबाब हैं। अगर इस खांसी की अलामात को देखा जाए तो इसमें पीले जर्द रंग का गाढ़ा बलगम बमुश्किल खारिज होता है, ठीक है, और उसमें बदबू भी आती है, बाज़ दफ़ा पीप मिली हुई भी आती है, ठीक है। बार बार गले में ख़राश होती है, बाज़ औक़ात बलगम, नज़ला और केरा जो है वो अंदर गिरता है, ठीक है, और इसका जायका जो है वो चिरपरा और नमकीन होता है, ठीक है।
पेशाब मरीज़ को कतरा कतरा जलन के साथ और जर्दी माइल आया करता है, और बाज़ सूरतों में ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाता है, और सर के बाएं आधे हिस्से में शदीद दर्द होता है, आँखों से पानी बहता है। ये इस मर्ज़ की अहम तरीन अलामात हो गई। ऐसे मरीज़ों की जो नब्ज़ होगी ये दरमियान में चलती है, 3 से 4 उंगलियों पर मिलती है, हरकत में तेज़ होती है, दबाने से दब जाती है। ठीक है। असूल इलाज इस खांसी का ये होगा कि अगर गुद्दी उज़लाती तहरीक है, ठीक है, तो गुद्दी असाबी दवा दे दें। ठीक है, मुहर्रिक शदीद, मुलय्यन, मुसिल, अक्सीर, तरियाक दे सकते हैं। और अगर गुद्दी असाबी तहरीक है तो असाबी गुद्दी इलाज दे दें, उसमें 6 नंबर यानी असाबी गुद्दी मुहर्रिक शदीद, मुलय्यन, मुसिल, अक्सीर और तरियाक जैसी अद्वियात शामिल हैं। अब हम आम अहबाब के लिए चंद बेहतरीन होम रेमेडीज़ इस मकसद के लिए इस्तेमाल करेंगे, जो कि आपने ख़ुद बनाकर इस्तेमाल करनी है। ये कहवा इस मकसद के लिए बेहतरीन साबित होता है। 1.5 कप आपने पानी लेना है और इसमें टिकी अमलतास 5 अदद डाल देना है, सना मक्की 2 ग्राम और गुले सुर्ख 3 ग्राम। इन चीज़ों को आपने इतना पकाना है कि पानी 1 कप रह जाए, गुड़ से मीठा कर लें और 1 कप सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें तो फौरी तौर पर जो है ऐसी खांसी रुक जाती है। अकेली मुलट्ठी का सफूफ कर लें, ठीक है, और 2 ग्राम सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें तो सोजिशी खांसी, गर्मी की वजह से होने वाली खांसी, जिगर की सोजिश की वजह से होने वाली खांसी जो है वो ठीक हो जाती है। अच्छा, एक और होम रेमेडी भी है, वो भी अगर आप चाहें तो बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आपने मग़ज़ बादाम लेना है 100 ग्राम, मीठा होना चाहिए, और सौंफ लेना है 100 ग्राम, छोटी इलायची लेनी है 30 ग्राम, काली मिर्च लेनी है 10 ग्राम। सबको इंतहाई बारीक पाउडर कर लें और जितना वज़न हो उसके बराबर वज़न शक्कर सुर्ख मिला लें और 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम ताज़ा पानी के साथ इस्तेमाल करें तो ये होम रेमेडी भी बेहद मुफीद साबित होती है। इन होम रेमेडीज़ में से कोई एक आपने इस्तेमाल करनी है जो आपको आसान लगे, जो आसानी से तैयार हो जाए। बनाएं, इस्तेमाल करें और दुआओं में याद